नमस्कार, मेरा नाम चंद्रवीर सिंह है और मैं मथुरा से हूँ। और सबसे पहले तो मैं इस अवसर के लिए, इस मंच पर आने के लिए महेश कुमार सर का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मुझे ये अवसर दिया यहाँ आने का, अपनी बात कहने का। मैं कुछ कविताएं आपके साथ साझा करता हूँ। बशीर बद्र साहब का एक शेर है कि सात संदूकों में भरकर दफन कर दो नफरतें। मैं इसी शेर से शुरू करना चाहता हूँ कि सात संदूकों में भरकर दफन कर दो नफरतें। आज दुनिया को मोहब्बत की ज़रूरत है बहुत, तो मैं मोहब्बत की कुछ बातों से अपनी बात शुरू करना चाहूँगा। जैसे कि आज दुनिया को वैसे ही मोहब्बत की बहुत ज़रूरत है, तो मैं एक गज़ल के दो चार शेर पेश करता हूँ, उसके बाद फिर सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। गजल का पहला शेर यह है कि क्या सहरा क्या जंगल पत्थर पानी है, क्या सहरा क्या जंगल पत्थर पानी है, रास्ते में एक ना एक चीज़ तो आनी है। क्या सहरा क्या जंगल पत्थर पानी है, रास्ते में एक ना एक चीज़ तो आनी है। मैं तो कब का दरिया पार गया होता, मैं तो कब का दरिया पार गया होता, आने वालों को भी राह बतानी है। मैं तो कब का दरिया पार गया होता, आने वालों को भी राह बतानी है। जिसकी खातिर मैं पागल हूँ दीवाना, जिसकी खातिर मैं पागल हूँ दीवाना, क्या वो मेरी भी खातिर दीवानी है। जिसकी खातिर मैं पागल हूँ दीवाना, क्या वो मेरी भी खातिर दीवानी है। तुम तो जैसे नई दुनिया की लगती हो, तुम तो जैसे नई दुनिया की लगती हो, तुमको भी दुनिया की रस्म निभानी है। तुम तो जैसे नई दुनिया की लगती हो, तुमको भी दुनिया की रस्म निभानी है। तुम तो जैसे नई दुनिया की लगती हो, तुमको भी दुनिया की रस्म निभानी है। ना दीवार है ना ही कोई दरवाजा, ना दीवार है ना ही कोई दरवाजा, यही मेरे घर की एक निशानी है। ना दीवार है ना ही कोई दरवाजा, यही मेरे घर की एक निशानी है। तन्हाई में तो ये छांव भी अफसरदा, तन्हाई में तो ये छांव भी अफसरदा, तेरा साथ जो हो तो धूप सुहानी है। तन्हाई में तो ये छांव भी अफसरदा, तेरा साथ जो हो तो धूप सुहानी है। और आखिरी शेर है इस गजल का कि तेरा हुस्न किसी भी शय पर भारी है। शय मतलब वस्तु या कोई ऑब्जेक्ट। तेरा हुस्न किसी भी शय पर भारी है, तेरा हुस्न किसी भी शय पर भारी है, तुझको चांद बता देना बेमानी है। तेरा हुस्न किसी भी शय पर भारी है, तुझको चांद बता देना बेमानी है। एक और गजल है, एक गजल के और चंद शेर हैं कि मुझको ये सब क्या लगता है मेरी जान, मुझको ये सब क्या लगता है मेरी जान, मुझको ये सब क्या लगता है मेरी जान, सबका सब धोखा लगता है मेरी जान। मुझको ये सब क्या लगता है मेरी जान, सबका सब धोखा लगता है मेरी जान। ऐसी वैसी बातें करना सबका सब साजिश का हिस्सा लगता है मेरी जान। ऐसी वैसी बातें करना सबका सब साजिश का हिस्सा लगता है मेरी जान। मुझको जैसे तुझमें रब दिख जाता है, मुझको जैसे तुझमें रब दिख जाता है, तुझको भी ऐसा लगता है मेरी जान। मुझको जैसे तुझमें रब दिख जाता है, तुझको भी ऐसा लगता है मेरी जान। तू अक्सर जब गुमसुम सी हो जाती है, सच में बहुत बड़ा लगता है मेरी जान। तू अक्सर जब गुमसुम सी हो जाती है, सच में बहुत बुरा लगता है मेरी जान। देख शहर के क्या हालात बने हैं अब, देख शहर के क्या हालात बने हैं अब, आंखों में धुआं लगता है मेरी जान। देख शहर के क्या हालात बने हैं अब, आंखों में धुआं लगता है मेरी जान। एक रूह और दो जिस्मों में हम दोनों, कभी कभी ऐसा लगता है मेरी जान। एक रूह और दो जिस्मों में हम दोनों, कभी कभी ऐसा लगता है मेरी जान। दुनिया इतनी बदल गई कि पूछो मत, दुनिया इतनी बदल गई कि पूछो मत, अब तो जहर दवा लगता है मेरी जान। तुमको तो वह शेर सुनाई देता है, ये शेर है, तुमको तो वह शेर सुनाई देता है, शेर में जो खर्चा लगता है मेरी जान।
एक गज़ल के चंद से और हैं। अगर ये मज़हब ये सब जात नहीं होती, अगर ये मज़हब ये सब जात नहीं होती, होती पर ऐसी हालात नहीं होती। अगर ये मज़हब ये सब जात नहीं होती, होती पर ऐसी हालात नहीं होती, जिससे बातें करने को दिल करता है, जिससे बातें करने को दिल करता है, उससे ही बस दिल की बात नहीं होती। अगर ये मज़हब ये सब जात नहीं होती, होती पर ऐसी हालात नहीं होती, जिससे बातें करने को दिल करता है, उससे ही बस दिल की बात नहीं होती। ये बादल क्या तुमसे मिलकर आते हैं, ये बादल क्या तुमसे मिलकर आते हैं, जब मौसम हो तब बरसात नहीं होती। ये बादल क्या तुमसे मिलकर आते हैं, जब मौसम हो तब बरसात नहीं होती। दुनिया सिमट गई है लेकिन सच ये है, इस गज़ल का आखिरी शेर है। दुनिया सिमट गई है लेकिन सच ये है, घर के अंदर घर से बात नहीं होती। दुनिया सिमट गई है लेकिन सच ये है, घर के अंदर घर से बात नहीं होती। ये दो तीन गज़ल मैंने अब तक आपको सुनाई है। आपका एक गज़ल और है, मोहब्बत होने को अब भी अजारी, मोहब्बत होने को अब भी अजारी, मोहब्बत होने को अब भी अजारी, फकत बातें नहीं होती हमारी। मोहब्बत होने को अब भी अजारी, फकत बातें नहीं होती हमारी। मोहब्बत होने को अब भी अजारी, फकत बातें नहीं होती हमारी। कहाँ गुम हो कि ढूंढे जा रहा हूँ, कहाँ गुम हो कि ढूंढे जा रहा हूँ, खबर मिलती नहीं कुछ भी तुम्हारी। कहाँ गुम हो कि ढूंढे जा रहा हूँ, खबर मिलती नहीं कुछ भी तुम्हारी। तुम्हें देखा तो फिर ये याद आया, तुम्हें देखा तो फिर ये याद आया, जहन से क्यों नहीं जाती खुमारी। तुम्हें देखा तो फिर ये याद आया, जहन से क्यों नहीं जाती खुमारी। हमारे दरमियाँ कुछ भी नहीं है, हमारे दरमियाँ कुछ भी नहीं है, हमारे दरमियाँ है दुनियादारी। हमारे दरमियाँ कुछ भी नहीं है, हमारे दरमियाँ है दुनियादारी। मरना भी हमारा लाजमी था, मरना भी हमारा लाजमी था, क़यामत हुई तुम सारी की सारी। मरना भी हमारा लाजमी था, क़यामत हुई तुम सारी की सारी। होने को तो है बेहद सुनहरे, होने को तो है बेहद सुनहरे, मगर ये ख्वाब हैं आँखों पे भारी। होने को तो हैं बेहद सुनहरे, मगर ये ख्वाब हैं आँखों पे भारी। हमारा तल्ख लहजा शौक है क्या, ये इसका आखिरी शेर है। हमारा तल्ख लहजा शौक है क्या, हमारा तल्ख लहजा शौक है क्या, मगर मजबूरियाँ समझो हमारी। मैं एक नज़्म सुनाना चाहता हूँ आपको यहाँ पे, वो पिछले दिनों लिखी गई थी, तो मैं चाहता हूँ कि वो आपसे साझा करूँ। वो छोटी सी नज़्म है। तुझको देखते देखते, तुझको देखते देखते आंखें भर आती थीं, लेकिन दिल भर आने का नाम नहीं था। तुझको देखते देखते आंखें भर आती थीं, लेकिन दिल भर आने का नाम नहीं था। कितनी शाम के कितने घंटे एक लम्हे में आ सिमटे, तुझको देखना मुझको यूं लगता था जैसे कोई मुसाफिर कड़ी धूप में चलकर एक झरने पर आए प्यास मिटे। तुझको देखते देखते आंखें भर आती थीं, लेकिन दिल भरने का नाम नहीं था। कितनी शाम के कितने लम्हे एक घंटे में आसिमटे, कितनी शाम के कितने घंटे एक लम्हे में आसिमटे। तुझको देखना मुझको यूं लगता था जैसे कोई मुसाफिर कड़ी धूप में चलकर एक झरने पर आए प्यास मिटे। तुझको देखना आधी रात में पूरे चाँद का होना, तेरा छत पे होना आधी रात में पूरे चाँद का होना। तू मुस्काई तेरे साथ की सारी चीज़ें, ये लकड़ी ये ईंट ये पत्थर ये खिड़की ये दीवार उधर, मानो सब मुस्काते थे, दुनिया भर के सारे गम भर जाते थे। तेरे होते कभी मोर छत पर नहीं आए, तेरे होते कभी मोर छत पर नहीं आए, जानते थे कि तेरे मुकाबिल उनका फीका पड़ना तय है। अब शाम हुए आ जाते हैं, सोचते होंगे इस लड़के को थोड़ा बहुत सुकून मिले। तेरे होते कभी मोर छत पर नहीं आए, जानते थे कि तेरे मुकाबिल उनका फीका पड़ना तय है। अब शाम हुए आ जाते हैं, सोचते होंगे इस लड़के को थोड़ा बहुत सुकून मिले।
अब क्या ही बताऊं, अब क्या ही बताऊं, सबका सब अच्छा है लेकिन एक तेरे ना होने भर से। अब क्या ही बताऊं, सबका सब अच्छा है लेकिन एक तेरे ना होने भर से। सबका सब खामोश है, मेरी आंखों में मायूसी है। एक गज़ल और है, मोहब्बत के नाम ही है। इसका मतलब है कि वही गाने पुराने गा रहे हैं तेरी यादों से दिल बहला रहे हैं। वही गाने पुराने गा रहे हैं तेरी यादों से दिल बहला रहे हैं। हमारे दुख बड़े ही मस्खरे हैं, हमारे दुख बड़े ही मस्खरे हैं, हम ही को देख कर मुस्का रहे हैं। वही गाने पुराने गा रहे हैं तेरी यादों से दिल बहला रहे हैं। हमारे दुख बड़े ही मस्खरे हैं, हम ही को देख के मुस्का रहे हैं। मैं पागल हूँ तो मेरा दोष क्या है मैं पागल हूँ तो मेरा दोष क्या है, तेरे पीछे तो सब पगला रहे हैं। मैं पागल हूँ तो मेरा दोष क्या है, तेरे पीछे तो सब पगला रहे हैं। शिकारी ताक में हैं और ये क्या कबूतर दाना लेने जा रहे हैं। शिकारी ताक में हैं और ये क्या कबूतर दाना लेने जा रहे हैं। हमें मालूम कुछ भी तो नहीं है मगर हम हैं कि पर समझा रहे हैं। हमें मालूम तो कुछ भी नहीं है मगर हम हैं कि पर समझा रहे हैं। हमारे सामने रस्ते ही रस्ते हमें भटका रहे हैं। ये गज़ल थी जो मैंने आपके हवाले कर दी। ये सारी मोहब्बत की मिली जुली गज़लें थी, शिकारी और कबूतर। मैं सर, थैंक यू सर, शुक्रिया सर। अभी हाल फिलहाल में ये तो मैंने मोहब्बत की जो दो चार एक नज़म थी, दो चार गज़लें थी, वो मैंने आपको सुना दी। देवेश कुमार राहत साहब को सुना दो भाई। हाँ, हमारे राहत इंदौरी बहुत अजीज शायर, मैंने तो उन्हें दो बार सुना है, मैंने रूबरू होके और उन्हें काफ़ी पढ़ा भी है। उनको सुन के हमने लिखना सीखा। वो दो तीन दिन पहले यहाँ इस दुनिया से रुखसत हो गए, बहुत दुख हुआ। राहत इंदौरी साहब का मैं सुना देता हूँ भाई, आपने फरमाइश की है तो। राहत इंदौरी साहब का एक बहुत ही मशहूर शेर था कि वो किसने दस्तक दिए दिल पर कौन है खाप तो अंदर है बाहर कौन है। ये राहत साहब का शेर था। शेर तो हमेशा मौजूद रहेगा। राहत साहब इस दुनिया में नहीं रहे लेकिन वो हमेशा अपने शब्दों के माध्यम से इस दुनिया में रहेंगे। एक अभी जो हाल फिलहाल का जो माहौल है, मैं उस पर भी कुछ सुनाना चाहता हूँ। ये अच्छा माहौल नहीं है मेरे दोस्त जिंदा हैं पर बोल नहीं है मेरे दोस्त। ये अच्छा माहौल नहीं है मेरे दोस्त जिंदा हैं पर बोल नहीं है मेरे दोस्त। अरे गरे कातिल बातिल सबको है, अरे गैरे कातिल बातिल सबको है, बस हमको पैरोल नहीं है मेरे दोस्त। अरे गैरे कातिल बातिल सबको है, बस हमको पैरोल नहीं है मेरे दोस्त। अरे गैरे कातिल बातिल सबको है, बस हमको पैरोल नहीं है मेरे दोस्त। अरे गहरे कातिल बातिल सबको है, बस हमको पैरोल नहीं है मेरे दोस्त। मैं जैसा हूँ जैसा भी हूँ जो भी हूँ, मुझ पर कोई खोल नहीं है मेरे दोस्त। जिंदा है पर बोल नहीं है मेरे दोस्त। शुक्रिया सर। अरे गहरे कातिल बातिल सबको है, बस हमको पैरोल नहीं है मेरे दोस्त। मैं जैसा हूँ जैसा भी हूँ जो भी हूँ, मुझ पर कोई खोल नहीं है मेरे दोस्त। अपना लिखा फेंक रहा हूँ कूड़े में यानी कोई बोल नहीं है। अपना लिखा फेंक रहा हूँ कूड़े में
यानी कोई मोल नहीं है मेरे दोस्त, अपना लिखा फेंक रहा हूँ कूड़े में, यानी कोई मोल नहीं है मेरे दोस्त, यानी कोई मोल नहीं है मेरे दोस्त। आओ तुम भी पेड़ परिंदे देखोगे, आओ तुम भी पेड़ परिंदे देखोगे, गांव में अब भी मोल नहीं है मेरे दोस्त, गांव में अब भी मोल नहीं है मेरे दोस्त। और इस गज़ल का आखिरी शेर है कि दुनिया भर के जाहिल उससे डरते हैं, दुनिया भर के जाहिल उससे डरते हैं, गांधी पर पिस्तौल नहीं है मेरे दोस्त, दुनिया भर के जाहिल उससे डरते हैं, गांधी पर पिस्तौल नहीं है मेरे दोस्त। पांडे जी की फरमाइश थी, तुमको क्या है वादे करते जाने, मैं वही सुना देता हूँ। ये इसके भी इसमें 8-9 शेर हैं इस गज़ल में कि तुमको क्या है वादे करते जाने हैं, तुमको क्या है वादे करते जाने हैं, वादे करके आखिर नहीं निभाने हैं, तुमको क्या है वादे करते जाने हैं, वादे करके आखिर नहीं निभाने हैं। जानते सब हैं खातिल है पर क्या कीजिए, जानते सब हैं खातिल है पर क्या कीजिए, फिर भी लोग तो उसके ही दीवाने हैं। तुमको तो बस वादे करते जाने हैं, तुमको क्या है वादे करते जाने हैं, वादे करके आखिर नहीं निभाने हैं। जानते सब हैं कातिल है पर क्या कीजिए, लोग तो फिर भी उसके ही दीवाने हैं। दो चार किताबें एक कमरा और मैखाना, दो चार किताबें एक कमरा और मैखाना, यही सब तो अपने ठौर ठिकाने हैं। दो चार किताबें एक कमरा और मैखाना, यही सब तो अपने ठौर ठिकाने हैं, यही सब तो अपने ठौर ठिकाने हैं। सबके सब तो सौदा करने बैठे हैं, सबके सब तो सौदा करने बैठे हैं, आखिर किसको पैसे नहीं कमाने हैं। सर पर साया हमको अच्छा लगता है, सर पर साया हमको अच्छा लगता है, लेकिन हमको पौधे नहीं लगाने हैं। सर पर साया हमको अच्छा लगता है, लेकिन हमको पौधे नहीं लगाने हैं। यादों का सामान बहुत है मेरे पास, यादों का सामान बहुत है मेरे पास, कुछ नगमे हैं कुछ तेरे अफसाने हैं। जन सरोकार मंच, थैंक यू। दो चार किताबें एक कमरा वो मैखाना, यही सब तो अपने ठौर ठिकाने हैं। सर पर साया हमको अच्छा लगता है, लेकिन हमको पौधे नहीं लगाने हैं। यादों का सामान बहुत है मेरे पास, कुछ नगमे हैं कुछ तेरे अफसाने हैं। अपना जलवा भी तो तब तक कायम है, अपना जलवा भी तो जब तक कायम है, अपना जलवा भी तो जब तक कायम है, जब तक हमको लोग नहीं पहचाने हैं। मैं सर थैंक यू सर, हमको पौधे नहीं लगाने हैं, थैंक यू सर। सर पर साया हमको अच्छा लगता है, लेकिन हमको पौधे नहीं लगाने हैं। अपना जलवा भी तो तब तक कायम है, जब तक हमको लोग नहीं पहचाने हैं। जालिब इनको पहले ही पहचान गए, जालिब इनको पहले ही पहचान गए, बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। जालिब इनको पहले ही पहचान गए, बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। जालिब हबीब जालिब जो पाकिस्तान के बड़े मशहूर शायर थे, उनकी एक नज़्म थी, नज़्म है जाग मेरे पंजाब, उसमें एक जगह जिक्र आता है जब उसे पढ़ते हैं कि जिनको जात का गम है कब्बे माने हैं, बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। तो मैंने वहीं से शेयर करने की कोशिश की है कि जालिब इनको पहले ही पहचान गए, ये बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। जालिब इनको पहले ही पहचान गए, बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। जिस दिन ये बीमारी हद से पार गई, जब तक हमको लोग नहीं पहचाने हैं। जालिब इनको पहले ही पहचान गए, बेबस लोगों पर बंदूकें ताने हैं। जिस दिन ये बीमारी हद से पार गई, जिस दिन ये बीमारी हद से पार गई, उस दिन सारे चारागर मर जाने हैं। चारागर मीन्स डॉक्टर्स। जिस दिन ये बीमारी हद से पार गई, उस दिन सारे चारागर मर जाने हैं। जिसने भी दुनिया का ऐसा हाल किया, जिसने भी दुनिया का ऐसा हाल किया, वो दुनिया के केवल चंद घराने हैं। जिसने भी दुनिया का ऐसा हाल किया, वो दुनिया के केवल चंद घराने हैं। ये इसका आखिरी शेर था। मैं आखिरी शेर था इसका कि जिसने भी दुनिया का ऐसा हाल किया, वो दुनिया के आखिरी चंद घराने हैं। मैं प्रवीण भाई ने याद दिला दिए, तो मैं पहले मैं ऐसे कर देता हूँ कि जिस
जिस रास्ते से मैं चला कहीं उरूज था कहीं जवाल है, जिस रास्ते से मैं चला कहीं उरूज था कहीं जवाल है, जिस रास्ते से मैं चला कहीं उरूज था कहीं जवाल है, जो सवाल पहले सवाल था वो सवाल अब भी सवाल है। मौत के साए में आकर मौत से मिलते हैं लोग, मौत के साए में आकर मौत से मिलते हैं लोग, ये सब नज़र का फरेब है, ये इश्तहार कमाल है। मौत के साए में आकर मौत से मिलते हैं लोग, ये सब नज़र का फरेब है, ये इश्तहार कमाल है। मैं एक अलग गज़ल सुना रहा था, इसमें बीच में प्रेम पांडे की फरमाइश थी, बाबा हमको बात बताया करते थे, बाबा हमको बात बताया करते थे, पेड़ यहाँ थे सर पे साया करते थे, उस दुनिया को तौर तरक्की लील गया, उस दुनिया को तौर तरक्की लील गया, जिस दुनिया में जुगनू आया करते थे, उस दुनिया को तौर तरक्की लील गया, जिस दुनिया में जुगनू आया करते थे, वो भी इधर उधर की बातें करते थे, वो भी इधर उधर की बातें करते थे, हम भी कब जज्बा जताया करते थे, वो भी इधर उधर की बातें करते थे, हम भी कब जज्बा जताया करते थे। ये कहना कि हमने झूठ नहीं बोला, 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 हम चेहरे को चांद बताया करते थे, ये कहना कि हमने झूठ नहीं बोला, हम चेहरे को चांद बताया करते थे, ये क्या मसीहा इनसे पहले और भी थे, ये क्या मसीहा इनसे पहले और भी थे, वो भी ऐसे ख्वाब दिखाया करते थे, ये क्या मसीहा इनसे पहले और भी थे, वो भी ऐसे ख्वाब दिखाया करते थे, वो भी ऐसे ख्वाब दिखाया करते थे। अपना बचपन ऐसे दौर में बीता है, अपना बचपन ऐसे दौर में बीता है, जब बंजारे गांव में आया करते थे, चंद खिलौने चांद के टुकड़े होते थे, ये आखिरी शेर है इसका, चंद खिलौने चांद के टुकड़े होते थे, जिनकी खातिर आंसू जाया करते थे, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, अब ईंट ना निकालिए जर्जर मकान की, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, अब ईंट ना निकालिए जर्जर मकान की, कत्ल करके उल्फतें सारे जहान की, अब ईंट ना निकालिए जर्जर मकान की। ये भी बड़ा अजीब है जुल्मो सितम की बात, ये भी बड़ा अजीब है जुल्मो सितम की बात, किसको बयान करनी थी किसने बयान की, ये भी बड़ा अजीब है जुल्मो सितम की बात, किसको बयान करनी थी किसने बयान की, अपनी ज़मीन पर यहाँ बारूद बिछाकर, अपनी ज़मीन पर यहाँ बारूद बिछाकर, अपनी ज़मीन पर यहाँ बारूद बिछाकर, बात करते हैं वहाँ पर आसमान की, अपनी ज़मीन पर यहाँ बारूद बिछाकर, बात करते हैं वहाँ पर आसमान की। ये हमारे दौर के हिटलर का दौर है, ऐसा मुझे लगता है, आप भले इस इत्तेफाक ना रखते हो, ये हमारे दौर के हिटलर का दौर है, लगता है घड़ी आ रही है इम्तिहान की, ये हमारे दौर के हिटलर का दौर है, लगता है घड़ी आ रही है इम्तिहान की, लगता है घड़ी आ रही है इम्तिहान की। सवाल अपने घर जनों के वजूद पर, सवाल अपने घर जनों के वजूद पर, ये तो न दास्तान थी इस खानदान की, सवाल अपने घर जनों के वजूद पर, ये तो न दास्तान थी इस खानदान की, ये तो न दास्तान थी इस खानदान की। मंदिरों मस्जिद ज़रूरी हैं सो मौजू हैं, मंदिरों मस्जिद ज़रूरी हैं सो मौजू हैं, मंदिरों मस्जिद ज़रूरी हैं सो मौजू हैं, क्या ज़रूरत है यहाँ गेहूँ की धान की, मंदिरों मस्जिद ज़रूरी हैं सो मौजू हैं, क्या ज़रूरत है यहाँ गेहूँ की धान की, क्या ज़रूरत है यहाँ गेहूँ की धान की। उनने ये जमहूरियत का हश्र किया है, जमहूरियत मीन्स डेमोक्रेसी लोकतंत्र, उनने ये जमहूरियत का हश्र किया है, सौगंध लेकर आए थे जो संविधान की, उनने ये जमहूरियत का हश्र किया है,
सौगंध लेकर आए थे जो संविधान की। सच कहूँ तो अब यहाँ बाजों का राज है। सच कहूँ तो अब यहाँ बाजों का राज है, किसको पड़ी है अब यहाँ चिड़िया की जान की। सच कहूँ तो अब यहाँ बाजों का राज है, किसको पड़ी है अब यहाँ चिड़िया की जान की। मैं शायर हूँ मुझको फकत दरकार है कलम, ये इसका आखिरी शेर है। मैं शायर हूँ मुझको फकत दरकार है कलम, मैं शायर हूँ मुझको फकत दरकार है कलम, शिकारी तू तुझे दरकार है तीरों कमान की। मैं शायर हूँ मुझको फकत दरकार है कलम, शिकारी तू तुझे दरकार है तीरों कमान की। अपनी ज़मीन पर यहाँ बारूद बिछाकर बात करते हैं वहाँ पर आसमान की। मंदिरों मस्जिद ज़रूरी हैं सो मौजू हैं, क्या ज़रूरत है यहाँ गेहूँ की धान की। गज़ल और इसी तरह से सुना देता हूँ मैं आपको। बात खुलकर आ गई है कम से कम अच्छा हुआ, बात खुलकर आ गई है कम से कम अच्छा हुआ, हाँ मगर ये है कि अपने साथ में धोखा हुआ। बात खुलकर आ गई है कम से कम अच्छा हुआ, हाँ मगर ये है कि अपने साथ में धोखा हुआ। बात खुलकर आ गई है कम से कम अच्छा हुआ, हाँ मगर ये है कि अपने साथ में धोखा हुआ। ना समझ एक ना खुदा और सब के सब उसके सवार। ना खुदा मीन्स नाव चलाने वाला मालिक। ना समझ एक ना खुदा और सब के सब उसके सवार। ना समझ एक ना खुदा और सब के सब उसके सवार, सब तुम्हारे सामने है देख लो फिर क्या हुआ। बात खुलकर आ गई है कम से कम अच्छा हुआ, हाँ मगर ये है कि अपने साथ में धोखा हुआ। ना समझ एक ना खुदा और सब के सब उसके सवार, सब तुम्हारे सामने है देख लो फिर क्या हुआ। देखने में हमको तुमको जो अचानक सा लगा, देखने में हमको तुमको जो अचानक सा लगा, दरअसल वो खेल था सोचा हुआ समझा हुआ। देखने में हमको तुमको जो अचानक सा लगा, दरअसल वो खेल था सोचा हुआ समझा हुआ। अब ये इस शेर के लिए मैंने ये गज़ल लिखी थी, वो इसमें ये है कि दरअसल वो खेल था सोचा हुआ समझा हुआ। आप ही हमको बताओ, आप ही हमको बताओ मरने वाले गाये थे, आप ही हमको बताओ मरने वाले गाये थे, आदमी थे ना आखिर मर गए तो क्या हुआ। आप ही हमको बताओ मरने वाले गाये थे, आदमी थे ना आखिर मर गए तो क्या हुआ। दूर तक दिखती नहीं कोई बगावत की लहर, दूर तक दिखती नहीं कोई बगावत की लहर, पानी भी ये सड़ न जाएगा कहीं ठहरा हुआ। दूर तक दिखती नहीं कोई बगावत की लहर, पानी भी सड़ न जाएगा कहीं ठहरा हुआ। हम खुशामद करते करते भी मरेंगे एक दिन, हम खुशामद करते करते भी मरेंगे एक दिन, हम तुम खुशामद करते करते भी मरोगे एक दिन। तुम कबूतर हो तो समझो बाज अमरीका हुआ। हम खुशामद करते करते भी मरेंगे एक दिन, हम कबूतर हैं तो समझो बाज अमरीका हुआ। जश्न के लायक तो अपने मुल्क में कुछ था नहीं, जश्न के लायक तो अपने मुल्क में कुछ था नहीं, जश्न के लायक तो अपने मुल्क में कुछ था नहीं, किस खुशी में मुल्क के भीतर बड़ा जलसा हुआ। जश्न के लायक तो अपने मुल्क में कुछ था नहीं, किस खुशी में मुल्क के भीतर बड़ा जलसा हुआ। पहले मिलजुल कर के रहते, ये आखिरी शेर है इसका, पहले मिलजुल कर के रहते थे सभी अपने यहाँ, फिर धर्म लाए भाईचारा तब कहीं झगड़ा हुआ। ये गज़ल के चंद शेर आपको सुना देता हूँ। पहले गलती होने पर डरते थे शर्म हया से लोग, रश्मि रूपम, थैंक यू। पहले गलती होने पर डरते थे शर्म हया से लोग, पहले गलती होने पर डरते थे शर्म हया से लोग, पहले गलती होने पर डरते थे शर्म हया से लोग, लाशों पर भी हंसने वाले हाय ये खून के प्यासे लोग। पहले गलती होने पर डरते थे शर्म हया से लोग, लाशों पर भी हंसने वाले हाय ये खून के प्यासे लोग। क्यों इस बात से अनजाने हैं अब तक लाखों लाखों लोग, क्यों इस बात से अनजाने हैं अब तक लाखों लाखों लोग, सारे तिगड़म करते हैं मुट्ठी भर चंद जरा से लोग। क्यों इस बात से अनजाने हैं अब तक लाखों लाखों लोग,
सारे तिगड़म करते हैं मुट्ठी भर चंद जरा से लोग। मातम में मजलूम है केवल आफत तो मजदूर पे है, मातम में मजलूम है केवल आफत तो मजदूर पे है, करने को तो ऐश करेंगे अब भी अच्छे खासे लोग। मातम में मजदूर है केवल आफत तो मजदूर पे है, करने को तो ऐश करेंगे अब भी अच्छे खासे लोग। तूने इनके मर जाने का पूरा बंदोबस्त किया, तूने इनके मर जाने का पूरा बंदोबस्त किया, जाने किस उम्मीद पे जिंदा थे ये भूखे प्यासे लोग। तूने इनके मर जाने का पूरा बंदोबस्त किया, जाने किस उम्मीद पे जिंदा थे ये भूखे प्यासे लोग। अहले हुकूमत दावा करते हैं कि सब कुछ चंगा से, अहले हुकूमत हुकूमत वाले लोग, अहले हुकूमत दावा करते हैं कि सब कुछ चंगा से। ये आखिरी शेर इसका कि तूने इनके मर जाने का पूरा बंदोबस्त किया, जाने किस उम्मीद पे जिंदा थे ये भूखे प्यासे लोग। अहले हुकूमत दावा करते हैं कि सब कुछ चंगा सी, अहले हुकूमत दावा करते हैं कि सब कुछ चंगा सी, सिर्फ गुजारा करते हैं पानी और हवा से लोग, सिर्फ गुजारा करते हैं पानी और हवा से लोग। किसी को इस संघर्ष पर, इस आज़ादी के संघर्ष पर किसी का एक बहुत अच्छा शेर है कि वो लोग जिन्होंने खून देकर इस चमन को जीनत बख्शी है। ये शेर पता नहीं किसका है लेकिन बहुत अच्छा शेर है कि वो लोग जिन्होंने खून देकर इस वतन को जीनत बख्शी है, दो चार से दुनिया वाकिफ है गुमनाम न जाने कितने हैं, दो चार से दुनिया वाकिफ है गुमनाम न जाने कितने हैं। तो जिनसे हम वाकिफ हैं उनका भी और जो गुमनाम है उनका भी हम बहुत शुक्रगुजार, उनके शुक्रगुजार हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं, उनकी जान से उनके खून से हमें आज़ादी मिली है। दल में जो ख़ास लेके आया था आज आज़ादी का दिन है तो मैं वो बहुत ख़ास लेके आया था। गज़ल का एक मतलब है कि सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, शहर में वीरानी के मंजर बंदूकों के साए हैं। सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, शहर में वीरानी के मंजर बंदूकों के साए हैं। इसी ज़मीं की पैदाइशें इसी पे उम्रें गुजरी हैं, इसी ज़मीं की पैदाइशें इसी पे उम्रें गुजरी हैं, उनको अब मालूम हुआ है कि वे लोग पराए हैं। सरकारी फरमान ने लोगों के घर जेल बनाए हैं, शहर में वीरानी के मंजर बंदूकों के साए हैं। इसी ज़मीं की पैदाइशें इसी पे उम्रें गुजरी हैं, उनको अब मालूम हुआ है कि वे लोग पराए हैं। बस कुछ लाख लोग ही अपने हक से तो महरूम हुए, बस कुछ लाख लोग ही अपने हक से तो महरूम हुए, सारी दुनिया इतनी खुश है फिर हम क्यों घबराए हैं। बस कुछ लाख लोग ही अपने हक से तो महरूम हुए, सारी दुनिया इतनी खुश है फिर हम क्यों घबराए हैं। पहले थे कुछ कलम नशीं, पहले थे कुछ कलम नशीं जो शायर कवि के भेष में थे, पहले थे कुछ कलम नशीं जो शायर कवि के भेष में थे, सबके सब दरबारी निकले सब ने बंधन गाए हैं। पहले थे कुछ कलम नशीं जो शायर कवि के भेष में थे, सबके सब दरबारी निकले सब ने बंधन गाए हैं। किसको हैरत ये माली की मेहनत है या साजिश है, किसको हैरत ये माली की मेहनत है या साजिश है, किसको हैरत ये माली की मेहनत है या साजिश है। जितने फूल खिले थे सारे के सारे मुरझाए हैं, जितने फूल खिले थे सारे के सारे मुरझाए हैं। और ये शेर आखिर ये है इसका कि कौन इन्हें ताईद करेगा कौन इन्हें समझाएगा, कौन इन्हें ताईद करेगा कौन इन्हें समझाएगा, इनकी मर्जी जो भी कर लें ये बहुमत से आए हैं, इनकी मर्जी जो भी कर लें ये बहुमत से आए हैं। ये मुझे लगता है काफ़ी हो गया। तो इस सब के लिए मैं ख़ास तौर से महेश सर का और जोशी सर का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, उनका बहुत आभारी हूँ, उन्होंने मुझे अपनी बात इतने बेहतरीन मंच पर रखने का मौका दिया। जन सरोकार मंच का भी मैं बहुत आभारी हूँ।
और जो भी लोग जिन्होंने भी अपने बेशकीमती समय में से कुछ समय निकाल के सुनने की जहमत की है, मैं उनका भी बहुत आभारी हूँ। बहुत शुक्रिया आपका।